तो चाचा कौन फरमाइश थी तुम्हारे गाने की, बताई दो। तुम तो ठहरे परदेसी। परदेसी साथ क्या निभाओगे, तुम तो ठहरे परदेसी साथ क्या निभाओगे। तुम तो ठहरे परदेसी साथ क्या निभाओगे, तुम तो तेरे परदेसी साथ क्या निभाओगे। सुबह पहली गाड़ी से, सुबह पहली गाड़ी से घर को लौट जाओगे। तुम तो तेरे डालो पिछाड़े में डालो, तुम तो तेरे परदेसी ये पैसा लेने का नया अंदाज साथ क्या निभाओगे। जब तुम्हें अकेले में मेरी याद आएगी। और क्या है दोस्तों, ये यूं खिंचे खिंचे रहते हो, ध्यान किधर है? अरे यूं खिंचे खिंचे रहते हो, ध्यान किधर है? हमें बुला दो तो ध्यान किधर है? जरा ये तो बता दो, नई सड़क पे पुराना मकान किसका है? जब तुम्हें अकेले में मेरी याद आएगी, जब तुम्हें अकेले में मेरी याद आएगी। आंसुओं की टपक टपक, आंसुओं की टपक टपक, आंसुओं की बारिश में, आंसुओं की बारिश में तुम भी भीग जाओगे। आंसुओं की बारिश में तुम भी भीग जाओगे। तुम तो तेरे परदेसी साथ क्यों निभाओगे। याद आ रहा है शायद वो जनवरी थी, हम यूं मिले दोबारा, अप्रैल चल रही थी, देर हो रही थी, लेकिन क्या बताऊं। सुनने की बात है दोस्तों। क्या है क्या आज हमारी घरवाली ने हमें निकम्मा कह दिया। आज हमारी घरवाली ने हमें निकम्मा कह दिया। इन्हें गुस्से में साले को अम्मा कह दिया। लेकिन क्या बताऊं, वो हाल दूसरा था, वो साल दूसरा था, वो हाल दूसरा था, वो साल दूसरा था, वो हाल दूसरा था। क्या करोगे तुम आकर खबर पे मेरी आकर, क्या करोगे तुम आकर खबर पे मेरी आकर। थोड़ी देर थोड़ी देर रो लोगे, और थोड़ी देर रो लोगे और भूल जाओगे। तेरे परदेसी साथ क्या निभाओगे, और पहली बारिश से दिल्ली लौट जाओगे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। शेराज आंसू बच्चन के चैनल पर।